भारतीय रेल को देश की लाइफलाइन भी कहा जाता है क्योंकि ये पूरे देश को एक सिरे से दूसरे सिरे तक जोड़ती है। रेल में आपने कई बार यात्रा करी होगी और रेलवे ट्रैक भी देखा होगा। कभी आपने पटरियों पर जंग लगे देखा है। घर में रखा कोई भी लोहा या धातु का सामान जल्दी ही कबाड़ बन जाता है, लेकिन रेल की पटरियां दशकों तक बिना जंग लगी रहती है। रेल की पटरियां खास तरह की स्टील से बनाई जाती है जिसे मैग्नीज स्टील कहते हैं। यह काफी मजबूत भी होता है। इसे स्टील और मैंगलोय को मिलाकर बनाया जाता है। फिर मैग्नीज स्टील से ट्रेन की पटरियां बनाई जाती है। इस मिश्रण से बने होने की वजह से पटरियां पर ऑक्सीडेशन का असर नहीं होता है, जिससे कई वर्षों तक रेल की पटरियों में जंग नहीं लगती। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें।